हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आर यू फाइन। सो गाइस, जो आज की अपडेट है वो मैं लेके आ चुका हूं, जो आपके लिए होने वाली है बहुत ही शानदार। दोस्तों, जो आज की अपनी अपडेट है वो आ रही है एसएससी की तरफ से, यानी एसएससी की तरफ से अभी अभी एक नोटिस आया है। तो दोस्तों, वो किस चीज़ का नोटिस है जानेंगे पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर। एसएससी सीएचएल 2018 की भर्ती है। एसएससी सीएचएसएल 2018 की भर्ती है, जिसका स्किल टेस्ट हुआ था। तो उसका रिजल्ट क्या है कि अभी अभी जारी कर दिया गया है दोस्तों। तो एसएससी सीएचएसएल का स्किल टेस्ट 2018 की भर्ती का जारी कर दिया गया। और क्या रही है कट ऑफ, तो जानेंगे पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर, और वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। अभी मैं चलता हूँ सीधे। तो जैसे दोस्तों अभी आपको दिख गया होगा कि मैं रिजल्ट के ऊपर पहुंच चुका हूं। यहाँ पे आपको दिख रहा है कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2018। यहाँ पे क्या लिखा है कि लिस्ट ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाइड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ डीओ। ठीक है दोस्तों, यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, यानी जो स्किल टेस्ट में क्वालिफाई हो चुके हैं, तो अब उनका क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो इस लिस्ट के अंदर नाम है वो कैंडिडेट क्या हो चुके हैं, क्वालिफाई हो चुके हैं। तो दोस्तों ये लिस्ट आपको दिख ही रहा होगा, इसमें टोटल 25 पेज हैं। तो इसमें टोटल कैंडिडेट्स कितने में अभी आपको दिखा देता हूँ कितने कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया दोस्तों। तो यहाँ पे टोटल जो ये लिस्ट है, मेरे पास लिस्ट 2 है, तो इसमें 1145 कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया गया है। अभी हम चलते हैं कि जो कट ऑफ है वो कट ऑफ क्या रही है। तो अभी अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कट ऑफ क्या रही। तो जैसे दोस्तों आपको दिख गया होगा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यहाँ पे दिखा। यहाँ पे क्या लिख रखा है, कंबाइंड हायर सेकेंडरी एजुकेशन लेवल 2 डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट टाइपिंग टेस्ट या डीईएसटी टेस्ट शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ द कैंडिडेट अपीयर फॉर द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। मतलब जो आपका टाइपिंग टेस्ट या स्किल टेस्ट बोलते हैं उसके लिए जो क्लियर हो चुके हैं, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। इसमें क्या लिखा है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन डिक्लेयर रिजल्ट टायर 2 कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 2 ऑन 25 फरवरी 2020। ठीक है दोस्तों, फिर 27/8 को इसको कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्टिंग टाइपिंग डाटा होता है। तो यहाँ पे अभी आपको मैं परसेंटेज बता देता हूँ कि क्या रही है। कट ऑफ परसेंटेज ऑफ एरर्स मिस्टेक इन द डेस्ट फॉर डिपार्टमेंट ऑर्डर। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस को 7% है, एससी को 7, सभी को ये है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे कट ऑफ में आपको दिख गया होगा ये है ईडब्ल्यूएस 7% है। तो कैंडिडेट अवेलेबल कितने हैं, 163 अवेलेबल कैंडिडेट हैं दोस्तों। इसके अलावा 80 में 7%, 185, एसटी में भी 7, 102, ओबीसी में 7, 406 कैंडिडेट है। ईएसएम में भी 7%, 24 कैंडिडेट है। तो दोस्तों टोटल 1145 कैंडिडेट है, जिसमें जनरल के 229 कैंडिडेट है। अभी यहाँ पे आपको दिख रहा है कट ऑफ परसेंटेज इन मिस्टेक टाइपिंग, यहाँ पे अलग अलग है। यहाँ पे 10% है सभी में, और ये टोटल 17,718 कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों ये जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। तो यहाँ पे इसमें डिटेल में लिखा है कि डिटेल्स आर एरर परसेंटेज टू स्किल टेस्ट विल बी अपलोड ऑन द कमीशन वेबसाइट 15 जून को आपका अपलोड कर दिया जाए। कैंडिडेट में भी लॉग इन बाय यूजिंग देयर रजिस्टर्ड आईडी एंड पासवर्ड। द फैसिलिटी अवेलेबल 15 जून से लेकर 30 जून तक आप अपना चेक कर सकते हैं कि आपका स्कोर कितना हुआ था दोस्तों। तो ये जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, कृपया हमें कमेंट करके बताएं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।